गाइस फाइनली भरोसे की भैंस ने साथ दे दिया। ये जो इंजन बहुत दिन से बंद पड़ा था, हमने इसको चालू कर दिया है। देख सकते हो आप कवर लिया पहले तो इसके जो टेफिट है जो मैंने मिलाए थे, जो मेरे उस्ताद ने मुझसे बोला था कि मिलाने के लिए, तो वो मैंने मिलाए थे। तो ये हमारे उस्ताद है। उस्ताद कैसे मिलाएं प्लीज़ बताइए। प्लीज़ एक नंबर कम मिला है, मगर मिला है एक नंबर फंटास्टिक। तो पहली बार था मेरा, पहली बार में ऐसा टेबिट मिला है जो आजकल किसी बंदे ही नहीं मिला होगा। थैंक यू तारीफ तारीफ। अच्छी इसकी पैकिंग, अब जहाँ पे हम पैकिंग लगा के, अब आप देख सकते हो कितना शानदार ऑयल इसने फेंका है। पैकिंग ला के दो। बहुत शानदार पैकिंग हमारा ला के दो आप। इंजन फिट हो चुका है।